अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये एक एलईडी आया है हमारे पास जिसका साउंड का प्रॉब्लम है। इसको खोलते हैं दोस्तों। हमने इसको खोल लिया है, इसकी चेकिंग करेंगे कि इसमें क्या फॉल्ट है। तो हमने इसका पैनल भी हटा लिया है। तो दोस्तों इसको चेक करते हैं इसका क्या मसला है, तो आपको दिखाते हैं। दोस्तों आप ये देख सकते हैं इसके दोनों कैपेसिटर ये फटे हुए हैं, जो ब्लास्ट हो चुके हैं। और इसके स्पीकर भी चेक करेंगे कि ठीक हैं कि नहीं। ये दोनों कैपेसिटर फट चुके हैं और स्पीकर तकरीबन इसके ओके हैं। ये देखें स्पीकर इसके ओके हैं, इसके कैपेसिटर फटे हुए हैं, उनको चेंज करेंगे निकाल के और साथ ही आपको दिखाएंगे। तो देख सकते हैं आप ये दोनों कैपेसिटर फटे हुए हैं जो साउंड आईसी के साथ लगे हुए हैं दोस्तों। तो इस बोर्ड को खोलेंगे, इसकी ग्रिपें निकाल लेते हैं, फिर इसके बोर्ड खोल के फिर इसको बाहर निकाल लेंगे। बोर्ड को बाहर निकालने के बाद इसके कैपेसिटर चेंज करते हैं। तो इनके बोर्ड खोल लेते हैं दोस्तों। वीडियो को पूरा देखा करें ताकि आपको प्रॉपर समझ आ सके इसकी। तो इसको जल्दी से खोल लेते हैं, फिर इसके कैपेसिटर चेंज करते हैं। ये 2200 तकरीबन 220 यूएफ होता है कैपेसिटर, 16 वोल्ट। तो आप देख सकते हैं ये देखें ब्लास्ट हुए हैं। तो इनको खोल के और लगाएंगे, यहाँ से निकालेंगे इनको। ये 67 नंबर वाला कार्ड है इसका, जो आम चैनल एलईडी में लग के आता है। ये देखें, तो इनको निकाल लेते हैं। अब निकालने के बाद दूसरे लगाएंगे। तो इसको निकाल लेते हैं दोस्तों। बेल आइकॉन को दबाए गए ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती है। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें और दोस्तों के साथ शेयर किया करें। तो एक कैपेसिटर हमने निकाल लिया है, अब दूसरा निकाल लेते हैं। दूसरा कैपेसिटर निकाल के फिर दोनों को, ये देखिए दोनों हमने पुराने निकाल दिए। अब दोनों और लगाएंगे यूज़ में, दूसरे बोर्ड से निकाल के हम लगाएंगे। हमारे पास बोर्ड पड़े हैं, ये देखिए उसमें से हमने ये दो कैपेसिटर निकाले हैं। ये आप देख सकते हैं 220 यूएफ 16 वोल्ट। तो ये लगाएंगे यहाँ पे, इनको लगा के सोल्ड कर लेते हैं। तो इनको लगा लेते हैं दोस्तों, जल्दी से लगा लेते हैं, आपको दिखाते हैं। साथ ही वीडियो सामने बनाते हैं इसलिए थोड़ी लंबी हो जाती है दोस्तों। तो इसको सोल्ड कर लेते हैं जल्दी से। तो आप देख सकते हैं इसको हम सोल्डिंग पे, दोनों कैपेसिटरों को सोल्डिंग कर ली है हमने। अब इसकी ग्रिप पे लगा के इसका ऑडियो चेक करेंगे हम। वोल्ट भी बिल्कुल ओके हो चुके हैं इसके दोस्तों। इसके वोल्टेज टेस्ट कर लेते हैं। वोल्टेज चेक करके फिर इसको चेक करेंगे इसकी ऑडियो। तो इसकी ऑडियो भी चेक करेंगे, वोल्ट ओके हैं दोस्तों। तो इसकी ऑडियो भी बिल्कुल ओके हो चुकी है। यहाँ पे हमने आईसी पे चेक किया है, ठीक है ओके, ऑडियो बिल्कुल ओके है। इसकी पिने लगा के इसका साउंड चेक करेंगे हम। साउंड की आवाज़ आपको इसलिए नहीं चेक करा रहे कि इसमें कॉपीराइट का इशू आ जाता है यूट्यूब का। तो इसको फिट कर लेते हैं। अब हम इसकी वीडियो चला के आपको दिखाते हैं। सेट को हमने ऑन कर लिया है, इसके बोल्ट भी हमने लगा दिया है। अब वीडियो चला के आपको दिखा रहे हैं। तो दोस्तों हमारा सेट बिल्कुल ओके है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।